हेलो, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं हर्बल आयुर्वेदिक टी, जो इम्यूनिटी बढ़ाने में हेल्प तो करता ही है, साथ में आपको सर्दी खांसी में भी फायदा करता है। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चीजों की जरूरत है। यहाँ पर हमने लिया है 2 लौंग, 1 सिनेमन स्टिक, गुड़, काली मिर्च, तुलसी का पत्ता, जिंजर, 1 इलायची और आधा नींबू। यहाँ पर हमने हनी लिया है। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप हनी का यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर चाय पत्ती ली है। 2 कप चाय बनाने के लिए हमको 3 कप पानी चाहिए रहता है। यहाँ पर मैंने अपना पैन गैस पे चढ़ा दिया है और मैंने 3 कप पानी लिया है। अब सबसे पहले इसमें मैं अपना जिंजर किस लूंगी। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 इलायची, 2 लौंग, 1 सिनेमन स्टिक, ये मैंने गुड़ का टुकड़ा लिया था, तुलसी के पत्ते। यहाँ पर मेरे पास ये काली मिर्च पीसने का है तो मैं इससे काली मिर्च पीस के डाल दूंगी। आप चाहे तो कूट के भी डाल सकते हैं। एक बार चम्मच से सब चीजों को मिक्स कर दीजिए और इसको हमें जब तक बॉईल करना है जब तक वो रिड्यूस ना हो जाए। ये देखिए हमारी चाय 6 to 7 मिनट्स हो गए हैं इसको बॉईल होते हुए और ये रिड्यूस हो गया है। अब हमने गैस थोड़ी सी स्लो कर दी थी और इसमें हम ½ टीस्पून से भी कम चाय पत्ती ऐड करेंगे। चाय पत्ती हम इसलिए ऐड करते हैं क्योंकि हमें इसे कलर देना होता है। अगर आपके पास चाय पत्ती नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसको स्किप कर सकते हैं। अब मैं अपने नींबू का रस अपने कप में निचोड़ लूंगी। यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दी है और अब हम एक स्ट्रेनर की हेल्प से इसे छान लेंगे। ये हमारी गरम गरम हर्बल आयुर्वेदिक टी तैयार है। ये पीने में बहुत ही टेस्टी लगती है। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हमारा एक मैथ्स का चैनल भी है जिसमें 100 से भी ज्यादा हर क्लास के लिए वीडियो हैं, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप कम से कम एक बार इस चैनल को जरूर देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। थैंक यू।